क्रोमा में आया था मेरा वन प्लस डिवाइस बुक कराने। तो वन प्लस 8 मैंने बुक किया है, 1000 रुपीज़ उसको प्री बुक अमाउंट दिया है। तो राइट नाउ आई एम इन क्रोमा और यहाँ पर है ये वन प्लस का डिवाइस। तो मैं अभी बुक करना है वन प्लस 8 एंड इट विल बी द फर्स्ट वन प्लस ये क्रोमा स्टोर से जो मेरे को मिलेगा। और प्री बुक अमाउंट चल रही है अभी यहाँ पर। दिस इज़ द प्री बुक अमाउंट। यू हैव टू पे 1000 रुपीज़ एंड देर इज़ सम वॉट 1500 रुपीज़ वर्थ डिस्काउंट ऑन दिस वन प्लस टी शर्ट। तो फ़िलहाल तो मैं मोबाइल बुक कर रहा हूँ 8 GB का, 128 GB जो स्टोरेज का है, 8 GB रैम का ग्लेशियर प्रिंट। दिस विल बी माई फर्स्ट बुकिंग और ये स्टोर का फर्स्ट बुकिंग रहेगा। लेट्स सी जब आएगा तब ये ब्लॉग कंटिन्यू करूँगा मैं। आज तो है 2 जून। तो अभी मैं चेंज कर रहा हूँ, मैं वन प्लस 8 इंटरस्टेलर ग्लो बुक कर रहा हूँ। तो उसके लिए हम लोग आए, लेकिन यहाँ पर वो गाय वो बिज़ी है। तो अभी हम लोग सोच रहे कि तब तक कुछ टाइम पास करें। तो JBL का स्पीकर हाथ में आ गया, तो अभी क्या होगा, यलगार हो। तो कैसे हैं आप लोग? इनकी खूबी तो मैंने ही मिटानी है, इनको क्या पता मैंने करी कितनी मेहनत, सारी बातों से तो मैं पूरा सहमत, सारी जिंदगी इन्होंने मुझको रुलाया, इनको भी तो मिला था। तो राइट ना हम लोग अभी बना रहे हैं ये बिल इधर। कि इंटरस्टेलर ग्लो का पता चला कि अभी कहीं पर स्टॉक अवेलेबल नहीं है, दूसरे कलर्स भी अभी क्रोमा में मंगा रहे हैं इन लोग। तो प्री बुक अमाउंट है 1000 रुपीज़ और क्रोमा में ऑफर शुरुआती पहली ऑफर डे वाइज अलग अलग શું डे वाइज अलग अलग ब्रांडની ઓફર્સ હોય છે। अच्छा डे वाइज पर પેલી टी शर्ट नहीं आती थे એ પણ જો તો એડિશનલ જ છે। एडिशनल है। अच्छा एडिशनल है एक टी शर्ट का ऑफर कुछ 1500 रुपीज़ में यू कैन गेट टी शर्ट वन प्लस टी शर्ट। और डे वाइज जैसे कि अलग अलग ऑफ़र होती है। तो यहाँ पर मैंने बुकिंग चेंज कर दिया, इंटरस्टेलर ग्लो बुक करवा दिया। तो जैसे कि वो कहीं भी मार्केट में अवेलेबल नहीं है तो मुझे थोड़ा लेट से मिलेगा। लेट्स सी कब मिलता है वो वापस। किधर जा रहा है? रिटर्न में तेरा खाना हो गया? रुको गाड़ी है ठोक दिया। तेरा खाना हो गया? मेरा खाना बाकी है तो निपटा लेना। जी बोलिए सर। आपके ये जो केश है, हाँ जी केश आपके बाहर निकल रहे हैं यहाँ से। हाँ जी हाँ जी। तो उसको कुछ अभी आज अपन करते हैं उसको राधे भैया की तरह बाल अपने कुछ सिल्की बनाते हैं अपन। ट्राई करते हैं जी, थोड़ा सा आज काम है तो निपटा डालते हैं। नहीं आपको कुछ नहीं करना। हमारा सैलून ऐसा है ना कि आप अपना काम करिए। आपको लैपटॉप लेके बैठना हो, आपको समझो पूरा मीटिंग कंडक्ट करना हो जी, उनका गर्लफ्रेंड के साथ बैठना तो आप क्या करोगे, डिस्टर्ब करोगे क्या? हाँ तो मैं पहले आऊँगा। बाल खराब नहीं होने चाहिए। तो अभी मैं एक भूत बंगला दिखा था यहाँ पे, ये वाला है भूत बंगला। तो मुझे दिख नहीं रहा। हाँ क्या मतलब पूरा एकदम ऐसे ही घर बहुत टाइम से इधर कोई रहने ही नहीं आया था। तो भूत बंगला तो नहीं है, लेकिन इधर एक कोई शूट हो सकता है, वो मूवी कोई शूटिंग लोकेशन है। किस दिन सोचे कि व्लॉग बनाएंगे अंदर यही घर में घुस के, सोचेंगे करते हैं ऐसा ही कुछ। बालकनी की ऊंचाई से मैं हूँ आपका हर्ष पारिक, मेरे साथ है जयेश संघवी और योमेश संघवी। हम अभी बैठे हैं मीटिंग में जो कि है बालकनी मीटिंग। आपको लग रहा है मैं कैसे यहाँ वहाँ पर घूम सक रहा हूँ। यहाँ पर ये ऐसे चेयर पे बैठा बालकनी मीट्स विद हर्ष पारिक। तो जैसे कि अपना अभी बात हो रहा था कि क्या बोला हम लोग वन प्लस की बात कर रहे हैं। वन प्लस करवाया। अभी जयेश योमेश सब साथ में थे, तो इन लोग बोले कि वन प्लस 8 क्यों ले रहे हैं। तो उसके पीछे का लॉजिक भी मैं तुम्हें सुना देता हूँ कि वन प्लस 8 इज़ द बेस्ट फ़ोन अवेलेबल एट दैट रेंज। आईफोन ऐसी भी है, लेकिन अगर वन प्लस 8 मेड इन इंडिया तो कंट्रीब्यूशन इंडिया और चाइना ठीक है दोनों का, लेकिन इंडिया को भी मिलेगा वो। तो यही बात चल रही थी अभी। ऐसा तो वन प्लस कितना सारे हो गया रे वन प्लस, देख 1 2 बाद में 3 फिर 3T फिर 4। अरे 4 नहीं आया, 4
फोर अनलकी अरे चाइना के लिए। अरे हाँ यार चाइना हाँ 4 नहीं आया क्योंकि उन लोग ऐसा बोलते हैं चाइना में अनलकी है जैसे चले ये साल 2020 है, ये भी पूरा आप कैलकुलेट अरे हाँ ना तो यार। फोर ही बनता है। कैसे 2 + 0 = 2 + 2 अबे हाँ ये भी 4 ही बनता है बराबर है तो फिर सारे ये भी चाइना से ही आया रे एकदम से मैथ्स बदल दिया साल बदल दिया हालातें बदल दी जिंदगियां बदल दी। जिंदगियाँ बदल दी मतलब सब कुछ अभी चेंज हो चुका है यार और अब मेरे को लगता है कि चाइना को अब चेंज कर देना चाहिए अपना साल ही चेंज कर देना चाहिए उस अपन उसका नामकरण कर देंगे चाइना का कोई एक्सपर्ट को बुलाएंगे बुला के हम बोल सकते हैं कि भाई प्लीज़ इसका नामकरण चेंज करिए, इसको कर दीजिए कुछ अच्छा। और हम डायरेक्टली इसको 31 दिसंबर 2020 कर देते हैं ताकि सब लोग पूरा देश एक साथ में सैनिटाइज हो रात दिन मिला के और हम 2021 की शुरुआत कर सकते। वाह मोदी जी वाह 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 बराबर एकदम बिल्कुल तो 2021 आते से ये 4 का आंकड़ा चले जाएगा जो कि चाइना से रिलेटेड था बिल्कुल। लकी भी हुई છે हाँ 5 नो हाँ नहीं 5 नो लकी 2021 2 + 0 + 2 4 5 5 हाँ 5 अपना 5 का आंकड़ा आ गया मतलब अपन 1 + 5 Wait a minute. के रिक्वेस्ट प्लेज हाँ। प्लीज ये साल चेंज कर दीजिए। सेल चेंज कर देने तो आप ये कोरोना को भी मतलब रिटर्न ले लो और सब कुछ सही कर दो मज़ा आ जाएगा फिर वापस आपके उधर का माल ये वापस रिटर्न ले लो। हाँ रिटर्न ले लो नहीं जम रहा है, नहीं मजा आ रहा है यार, इसको रिटर्न ले जाओ। हाँ ये अच्छा माल नहीं है ये क्वालिटी अच्छा नहीं है। एक ही चीज़ चाइना की लंबी चली हाँ, सबसे लंबी चली दुनिया भर में एक ही चीज़ चाइना की बाकी ऐसी सारी कोई दूसरी चीज़ थी नहीं और सबसे ज़्यादा यूजेबल प्रोडक्ट यही है आपका चाइना का। यही प्रोडक्ट हो रहा है सब जगह यूजेबल प्रोडक्ट है, वही तो प्लीज यार इसको ले लीजिए आप। ले लीजिए मार्केट बहुत बड़ा कैप्चर इतना खतरनाक कैप्चर किसी ने नहीं किया था विदाउट मार्केटिंग Without कैप्चर हो marketing, गया आपके यार exactly। नहीं ये माउथ टू माउथ मार्केटिंग थी। वही तो घर घर जाके बेचा और जैसे कि मैं बोलना चाहूँ कि अपना कुछ चीज़ें हैं जो इतनी इजीली मतलब ऐसा रिप्लेस नहीं हो पाएगी मतलब ऐसा जो बोल रहे बॉयकॉट चाइना और इंडियन प्रोडक्ट्स यूज़ करो तो अभी भी कुछ ऐसी चीज़ है कि जिस पर हमें डिपेंड होना पड़ रहा है लेकिन उसके साथ मतलब मेड इन इंडिया भी है तो ऐसी चीज़ें मतलब प्रेफर करो दो इट इज़ फ्रॉम चाइना लेकिन कुछ कंट्रीब्यूशन इंडिया में आ रहा है उसका और धीरे धीरे मतलब अपना डेफिनेटली गवर्नमेंट भी वर्क कर रहा है चेंजेस आ रहे हैं अभी बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो अभी इंडिया ने मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया है। अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने बताया था कि पीपी किट्स N95 यहाँ पर इंडिया में काफ़ी अच्छी प्रोडक्शन लेवल बढ़ चुका है इसका Right. और इवन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में दूसरे पैकेजिंग प्रोडक्शन में भी ये चीज़ें काफ़ी अच्छे ऊपर आ रही है। तो आई बिलीव कि कम्प्लीटली तो अभी हम नहीं कर सकते बॉयकॉट क्योंकि हम डिपेंडेंट ही है अल्टीमेटली रॉ मटेरियल पर, बट हो जाएगा धीरे धीरे। वही तो धीरे आप लाइक करो कि डिसलाइक करो जैसे कि हमारे निखिल भाई कहते हैं लाइक करो कि डिसलाइक करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है एंगेजमेंट से फ़र्क करता है और कमेंट में भी आप क्या सोचते हो हमारे विचार के बारे में ये बालकनी थॉट्स के बारे में ज़रूर हमें बताइए ज़रूर बताइए। और ये तो काफ़ी अपनी एक अच्छी एक मैसेज वाली बात थी जो मेड इन चाइना वाले ये जो है और ब्लॉग्स तो हमारे आने ही वाले काफ़ी और ये देखो काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पर आपको घुमाने के लिए दिखाने के लिए सब कुछ दिखाऊंगा सोचा कि एक मैसेज आप तक जाना चाहिए अच्छा तो वो हम पहुँचा रहे हैं। ओके तो मिलते हैं वापस यही चैनल पे लेकिन आप अगर लाइक करोगे तो मेरा चेहरा आपको दिखेगा वापस और सब्सक्राइब करोगे तो मेन तो लाइक नहीं सब्सक्राइब करोगे तो दोनों कर दो सब्सक्राइब एंड बॉयकॉट सो चाइना प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड बॉयकॉट चाइना और उस घंटे के आइकन को ज़रूर दबाइए दबाइए ये यूट्यूब वाले चलो बाय बाय।